यह आदमी मजे से सो रहा होता है। तभी वह सपना देखता है कि गांव के तालाब में एक परी ने सोने का घड़ा छुपाया हुआ है। वह तुरंत उठता है और उसे निकालने के लिए पागलों की तरह दौड़ रहा होता है। जैसे ही तालाब के पास पहुंचता है, उसमें छलांग लगा देता है। बेचारा डुबकी लगाकर खूब ढूंढ रहा होता है। आधे घंटे की कड़ी मेहनत के बाद आखिरकार वह घड़ा उसे मिल ही जाता है। वह उसे देख बहुत खुश हो रहा होता है। वह तालाब में से निकालकर जैसे ही जा रहा होता है, तभी इन 3 चोरों की नजर उस पर पड़ जाती है और वह लोग उसे चुराने का प्लान बनाते हैं। आदमी घर आता है और बीवी को जगाकर कहता है कि देखो मैंने क्या लाया है। तभी ये तीनों चोर घर में घुस आते हैं। जब वह घड़े को फोड़ता है तो उसमें से बहुत सारे पैसे निकलते हैं। चुपके चुपके एक चोर पास जाता है। जब आदमी उसे देखता है तो उसे जोर से थप्पड़ मारता है, जिससे वह जमीन पर गिर जाता है। क्या आपने वीडियो को अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया?